दो परिंदों की प्यार भरी कहानी। एक दिन तोता बोला कि तुम मुझे छोड़ के उड़ तो नहीं जाओगी। मैना ने कहा अगर उड़ जाऊं तो तुम मुझे पकड़ लेना। तोता बोला तुम तो उड़ने में मुझसे तेज हो, मैं कैसे पकड़ सकता हूँ। बस इतना कहना था। मैना रोने लगी और रोकर अपने पंख तोड़ दिए और कहा अब मैं कभी उड़ नहीं सकूंगी और हमेशा तुम्हारे साथ रहूंगी। कुछ दिनों के बाद एक जोर का तूफान लगा। तोता घबराया, मैना घबराई। तोते ने कहा हमें किसी ऐसी जगह पे जाना पड़ेगा जहाँ हम तूफान से बच सके। मैना ने कहा मैं तो उड़ नहीं सकती, ऐसा करो तुम चले जाओ। तोते ने कहा हाँ ठीक है, अपना ख्याल रखना। और वो उड़ गया और किसी महफूज जगह पे छुप गया। तूफान थमा, तोता उड़ते उड़ते वापस आया तो क्या देखे, मैना मर चुकी थी और दरख्त की शाख पर लिखा हुआ था कि काश वो एक मर्तबा कहता कि मैं तुम्हें छोड़ के कैसे जाऊं, तो शायद मैं मौत से पहले न मरती। जिंदगी में उनका ख्याल रखो जो आपका ख्याल रखते हैं।